हेलो स्टूडेंट्स, टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस अबाउट द मेजरमेंट स्केल्स ऑफ स्टैटिस्टिक्स। व्हाट आर द वेरिएबल्स एंड मेजरमेंट्स? वेरिएबल्स कैरेक्टरिस्टिक्स दैट कैन टेक ऑन डिफरेंट वैल्यूज फॉर डिफरेंट नंबर्स ऑफ अ ग्रुप। अ वेरिएबल इज एनी कैरेक्टरिस्टिक नंबर और क्वांटिटी दैट कैन बी मेजर्ड और काउंटेड। अ वेरिएबल मे ऑल्सो बी कॉल्ड अ डेटा आइटम लाइक एज, हाइट, सेक्स, आई कलर एटसेट्रा। दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ वेरिएबल्स। देन मेजरमेंट्स, असाइनमेंट ऑफ नंबर्स टू कैरेक्टरिस्टिक्स और वेरिएबल्स ऑफ ऑब्जेक्ट्स, पर्सन्स और इवेंट्स। सो मेजरमेंट इज द प्रोसेस ऑफ सिस्टमैटिकली असाइनिंग नंबर्स टू ऑब्जेक्ट्स एंड देयर प्रॉपर्टीज टू फेसिलिटेट द यूज ऑफ मैथमेटिक्स। इंट्रोडक्शन टू लेवल्स ऑफ मेजरमेंट इन स्टैटिस्टिक्स एंड क्वान्टिटेटिव रिसर्च मैथडोलॉजी। लेवल्स ऑफ मेजरमेंट आर डेवलप्ड बाय द साइकोलॉजिस्ट स्टैनले स्मिथ स्टीवंस। द स्केल्स ऑफ मेजरमेंट रेफर टू द वेज इन विच वेरिएबल्स नंबर्स आर डिफाइंड एंड कैटेगराइज। ईच स्केल ऑफ मेजरमेंट हैज़ अ सर्टेन प्रॉपर्टीज। Importance of measurement. Research conclusions are only good when the measurements are accurate on which they are based. The more precise, sensitive the method of the measurement, the better are the results. Levels of measurement. Stevens classified variables into four levels. These are referred to as level of measurement or level of data. First one is nominal, ordinal, interval and ratio scale. In nominal scale, attributes are only named weakest. It means the nominal scale is a measurement scale in which numbers serve as a tags or labels only to identify or classify the object. It is the weakest or the lowest level in the levels of measurement. Next is ordinal. Attributes can be ordered. Ordinal scale is the second level of measurement that reports the ranking ordering of the data without actually establishing the degree of the variation between them. Ordinal level of measurement is the second of the four measurement scales. Example of this level is first, second, third, fourth, or A, B, C, D grading. So ordinal scales make the orders or ranks. Next is interval scales. Distance is meaningful in this scale. The interval level of the measurement not only classifies or orders the measurements, but it also specifies that distance between each interval on the scale are equivalent along the scale from low interval to the high interval. Ratio scale, a scale of absolute zero. The fourth level of measurement is the ratio level of the measurement. In this level of measurement, the observations, in addition to having equal intervals, can have a value of zero as well. Absolute zero means there is an absolute value, like examples are height, weight. If there is no height, no any person, means zero height. There is no meaning of the zero height or zero weight. But in interval scale, there is a false zero. False zero means we can give a value to the zero, like from minus 4 degree Celsius temperature to plus 4 degree Celsius temperature. Zero temperature can also be measured. So there is a value of zero. It means that zero is false. But in ratio scale, there is a absolute zero. In another example of nominal scale, assignment of numbers to the categories has no mathematical meaning, like example country of origin. First,
यूनाइटेड स्टेट्स, सेकंड मेक्सिको, थर्ड कनाडा, फोर्थ अदर कंट्रीज. However, in this case, it is important to keep in mind that the numbers do not have intrinsic meaning. Number का इसमें कोई meaning नहीं है, सिर्फ हमने उनको उनकी जो identification है वो दे रखी है कि first जो है वो United States है, लेकिन उसका जो first है वो rank नहीं है, सिर्फ identification है, एक identification mark दे रखा है हमने. जैसे class में आपके roll numbers हैं, लेकिन जिसका रोल नंबर वन है उसका ये मीनिंग नहीं है कि वो इंटेलिजेंट है, सबसे आगे है. इट्स ओनली आइडेंटिफिकेशन मार्क. ऑर्डिनल स्केल. एन ऑर्डिनल स्केल नॉट ओनली क्लासिफाइज सब्जेक्ट्स बट आल्सो रैंक्स देम इन टर्म्स ऑफ डिग्रीज टू विच दे पोसेसेस अ कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इंटरेस्ट. एन ऑर्डिनल स्केल इंडिकेट्स रिलेटिव पोजिशन. इसमें जो है स्पेशल पोजिशन दी जाती है, कौन फर्स्ट है, सेकेंड है, थर्ड है, ऑर्डर वाइज हम किसी को ऑर्डर वाइज हम खड़े करते हैं, ठीक है, रैंकिंग देते हैं उनको, डिग्रीज देते हैं कि फर्स्ट डिग्री, सेकेंड डिग्री, ऐसे. ऑर्डिनल स्केल कैन डिटरमाइन वेदर एन ऑब्जेक्ट हैज़ मोर और लेस ऑफ अ करेक्टरिस्टिक देन सम अदर ऑब्जेक्ट. द एग्जैक्ट मेजरमेंट इज नॉट अवेलेबल, लाइक स्टूडेंट ए इज टॉलर देन स्टूडेंट बी, बट देयर एक्चुअल हाइट्स आर नॉट अवेलेबल. इट मीन्स कि इसमें जो एक्चुअल हाइट है वो नहीं दे रखी है, लेकिन इतना पता है कि एक स्टूडेंट जो ए स्टूडेंट है वो बी स्टूडेंट से बड़ा है. मीन्स कि हमने उनको रैंक दे दिया ए बी, ठीक है. तो नेक्स्ट, इट परमिट्स द रिसर्चर टू रैंक और ऑर्डर द रिस्पोंडेंट्स और देयर रिस्पॉन्सिस. मतलब जो रिसर्चर है वो अकॉर्डिंग टू क्वालिटीज, अकॉर्डिंग टू करेक्टरिस्टिक्स वो रैंक देगा. एक और एग्जांपल आप ले सकते हो, जैसे चार कार खड़ी हैं, ठीक है, एक कार में सिर्फ एक क्वालिटी है, दूसरी कार में दो क्वालिटी है, तीसरी में तीन आ गई, चौथी में चार क्वालिटीज आ गई. मीन्स के इसमें हमने क्वालिटी रैंकिंग दी है कि बेस्ट कौन सी है, जिसमें फोर क्वालिटीज़ हैं वो बेस्ट है, उसको ए ग्रेड मिलेगा, दूसरी को बी ग्रेड, देन सी ग्रेड एंड डी ग्रेड. इस तरह से हम ऑर्डर नंबर, जो ऑर्डर में हमने जो कार्स है वो लगा दी, ठीक है. मीन्स के ओरिजिनल स्केल में हम ऑर्डर वाइज लगाएंगे हर एक चीज़ को, उसकी करेक्टरिस्टिक के अकॉर्डिंग हम रैंक में रखते हैं. Another example of ordinal scale. The result of a horse race which says only which horse arrived first, second or third, but include no information about the race time. इसमें race time की कोई information नहीं है, कितने time पर कोई पहुँचा, लेकिन first कौन आया, second कौन आया, third कौन आया, ये हमने find out करना है. Common example of ordinal scale include quality ranking, सोशो इकोनॉमिक क्लासेस एंड ऑक्यूपेशनल स्टेटस. देन इंटरवल स्केल. इंटरवल स्केल्स इंडिकेट ऑर्डर एंड ऑल्सो द डिस्टेंस इन द ऑर्डर. जीरो पॉइंट ऑन द इंटरवल स्केल इज आर्बिट्रेटरी जीरो. इसमें जो जीरो है वो फॉल्स है. इट डज नॉट मीन्स द कंप्लीट एब्सेंस ऑफ एनीथिंग. द एग्जाम्पल फॉर द इंटरवल स्केल. The difference in temperature between 20 degree Fahrenheit and 25 degree Fahrenheit is the same as temperature difference between 76 degree Fahrenheit and 81 degree Fahrenheit. Means temperature scale in Fahrenheit. Fahrenheit में है, इसमें difference नहीं है, same interval है 20 to 25. 76 to 81, लेकिन इसमें जो ज़ीरो है वो फॉल्स है. मीन्स के हम ज़ीरो की वैल्यू इसमें काउंट करते हैं. जैसे माइनस, अगर आगे टेम्परेचर -22 +20, उसमें जो ज़ीरो डिग्री टेम्परेचर है, हम ये भी नोट करते हैं कि टेम्परेचर जो है वो ज़ीरो डिग्री है. इसका ये मतलब नहीं, अगर ज़ीरो डिग्री है तो है ही नहीं. ज़ीरो डिग्री टेम्परेचर को भी हम नोट करेंगे. मीन्स के जो ज़ीरो की एग्जैक्ट वैल्यू है यहाँ पर नहीं है, यहाँ पे जीरो जो है वो आर्बिट्रेटरी है, फॉल्स है. सो द इंटरवल स्केल अलाउज कंपैरिजन ऑफ द डिफरेंसेस ऑफ मैग्नीट्यूड, फॉर एग्जांपल एटीट्यूड्स, बट डू नॉट अलाउ द डिटर्मिनेशन ऑफ द एक्चुअल स्ट्रेंथ ऑफ द मैग्नीट्यूड. देन रेशियो स्केल.
This is the highest level of measurement and has the properties of other three levels. इसमें identification भी आएगी, order भी आएगा, interval भी आएगा, लेकिन इसके साथ जो zero की value है वो exact होएगी, absolute होएगी. This scale has a unique or fixed beginning or to zero point, complete absence of the phenomena being measured. मीन्स के इसमें जो ज़ीरो का मतलब है कम्प्लीटली एबसेंट है. जो हमने इंटरवल स्केल किया था उसमें एबसेंट नहीं है ज़ीरो, ज़ीरो है तो इट मीन्स कुछ है, जिससे ज़ीरो डिग्री टेम्परेचर भी हम नोट करते हैं, लेकिन यहाँ पे ज़ीरो की वैल्यू एग्जैक्ट है, फ्यू है, कम्प्लीट एबसेंस ऑफ द फिनोमिना बींग द मयरमेंट. मीन्स के हम उसे मयर ही नहीं करते जो है ही नहीं है. रेशो स्केल की एग्जाम्पल है, हार्ट बीट्स पर मिनट हैज़ अ वेरी नेचुरल ज़ीरो पॉइंट. ज़ीरो मीन्स नो हार्ट बीट, मीन्स के हार्ट बीट पर मिनट हैज़ अ वेरी नेचुरल ज़ीरो पॉइंट, हर मिनट के बाद पॉज आता है. वेट इन ग्राम्स इज ऑल्सो ए रेशो वेरिएबल. अगेन द ज़ीरो वैल्यू इज़ मीनिंगफुल. इसमें ज़ीरो वैल्यू मीनिंगफुल है, मीन्स के ज़ीरो ग्राम मीन्स द एब्सेंस ऑफ वेट. मीन्स के जो ज़ीरो, अगर ज़ीरो वैल्यू है, मतलब ज़ीरो ग्राम वेट आया है, इट मीन्स के एब्सेंस ऑफ वेट कोई चीज़ है ही नहीं. ज़ीरो की जो वैल्यू है वो क्यों है, इसमें हम ज़ीरो को एब्सोल्यूट ज़ीरो बोलेंगे. रेशो स्केल अलाउ कंपैरिजन ऑफ अ डिफरेंसेस ऑफ मैग्नीट्यूड, फॉर एग्जांपल ऑफ एटीट्यूड्स एज वेल एज डिटर्मिनेशन ऑफ द एक्चुअल स्ट्रेंथ ऑफ द मैग्नीट्यूड. इसमें जो जिस चीज़ की जो एक्चुअल मीनिंग है, एक्चुअल जो उसका उसकी स्ट्रेंथ है, एक्चुअल वेट है, हम रेशो स्केल से उसे फाइंड आउट कर सकते हैं. क्राइटीरिया फॉर द सिलेक्शन ऑफ इंस्ट्रूमेंट. क्राइटीरिया ऑफ सेलेक्टिंग इंस्ट्रूमेंट इंक्लूड, इज अवर मयर रिलायबल और इज अवर मयर वैलिड, वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी. फॉर द रिसर्च स्टडी टू बी एक्यूरेट इट्स फाइंडिंग्स मस्ट बी बोथ रिलायबल एंड वैलिडेट. वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट्स ऑफ अ रिसर्च डिज़ाइन इज द रिसर्च इंस्ट्रूमेंट्स, बिकॉज दे गैदर और कलेक्ट डाटा और इंफॉर्मेशन. These research instruments or tools are always of gathering data. Without them, data would be impossible to put in hand. These instruments may be questionnaire or the checklist, attitude scale, etc. रिलायबिलिटी और वैलिडिटी में मेन डिफरेंस क्या है. वैलिडिटी, वैलिडिटी मीन्स हमने कौन सा टूल यूज़ किया करना है, क्वेश्चनरी यूज़ करनी है, एटीट्यूड स्केल, चेकलिस्ट, ऑब्जर्वेशन चेकलिस्ट. ये जजेस जिनको हम चेक करवाएंगे, वो जजेस जो हैं वो बताएंगे कि ये टूल वैलिड है या नहीं. रिलायबिलिटी, रिलायबिलिटी जो है वो हम स्टैटिस्टिक का जो मेथड है उससे हम रिलायबिलिटी फाइंड आउट करते हैं, जैसे बाय यूजिंग द स्प्लिट हाफ मेथड, बाय यूजिंग कोरिलेशन. दिस इज़ द डिफरेंस बिटवीन द रिलायबिलिटी एंड वैलिडिटी.